दोस्तों पेट में ढप ढप गरगर की आवाज़ होता है, दर्द बिल्कुल भी नहीं रहता है। तो दोस्तों इसे बहुत जल्द ठीक करने के लिए हम एक होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बताएंगे, जिससे यह बहुत जल्द ही ठीक हो जाएगा। पेट में ढप ढप गरगर की आवाज़ आ रहा है, सब तुरंत ही ठीक हो जाएगा। तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारा यूट्यूब चैनल मेडिसिन जीके में। दोस्तों पेट में ढप ढप गरगर की आवाज़ आ रहा है, बहुत दस्त हो रहा है, तो उसमें एसिड फोर्स दवा बहुत ही बढ़िया काम करती है। एसिड फोर्स 30 दवा बहुत ही बढ़िया काम करता है। पेट में ढप ढप गरगर की आवाज़ हो रहा है, दर्द बिल्कुल भी नहीं रहता है, दर्द जरा सी भी नहीं रहता है, और पेट में ढप ढप और गरगर की आवाज़ हो रहा है, दस्त बहुत हो रहा है, तो उसमें आप एसिड फोर्स 30 दवा का उपयोग कीजिएगा। एसिड फोर्स 30 दवा का दिन भर में 2 से 3 बार खाने के लिए दीजिएगा, बहुत जल्द ही ठीक हो जाएगा। ढप ढप गरगर की आवाज़ हो रहा है, सब बिल्कुल बंद हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, एसिड फोर्स दवा में दर्द बिल्कुल भी नहीं रहता, दर्द बिल्कुल भी नहीं रहता, और पेट में ढप ढप और गरगर की आवाज़ होता है। और एसिड फोर्स दवा का खास लक्षण है कि उसमें पैखाना का रंग हमेशा सफ़ेद होता है, पैखाना का रंग हमेशा सफ़ेद हो रहा है। तो दोस्तों अगर कुछ ऐसा लक्षण दिखाई दे जिसमें दस्त बहुत हो रहा है, पेट में ढप ढप गरगर की आवाज़ हो रहा है, दर्द बिल्कुल भी नहीं रहता है, फिर भी ढप ढप और गरगर की आवाज़ आ रहा है, तो उसमें आप एसिड फोर्स 30 दवा का उपयोग कीजिएगा। एसिड फोर्स 30 दवा को दिन में 2 से 3 बार खाने के लिए दीजिएगा, बहुत जल्द ही ठीक हो जाएगा। दोस्तों यह वीडियो सिर्फ आपकी जानकारी के लिए बनाया गया था। वीडियो अच्छा लगा हो, जानकारी अच्छी मिली तो वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें, और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो ये है मेरा ईमेल आईडी, इस ईमेल आईडी के जरिए आप हमसे कुछ भी पूछ सकते हैं।